बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। मेरा दोस्त, मैं आज आपको 10 बकरियाँ दे चेक कराने जा रहा हूँ और बीतल नागरा में माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बड़ी हैवी बकरियाँ हैं। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना। इंशाल्लाह मैं आपको सारी मालूमात इसी वीडियो के अंदर देने जा रहा हूँ। और अभी तक अबू बकर गोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि नए आने वाली वीडियो बासान बासूरत आप तक पहुंचती रहे। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बहुत ही आला क्वालिटी के बकरियां आपको चेक कराने जा रहा हूं। ये सारी की सारी क्रॉस शुदा है, इसमें कोई ऐसी बकरी नहीं है जो बग़ैर क्रॉस में अभी क्रॉस होनी हो। सारी बकरियां क्रॉस हो चुकी है माशाल्लाह। सारी बकरियां क्रॉस हो चुकी है, 3 महीने की, 3.5 महीने की, और 3 महीने से कोई नीचे बकरी नहीं है माशाल्लाह। सारी बहुत ही खूबसूरत प्रिंट में और माशाल्लाह होतल बीतल में माशाल्लाह। इनका फेस भी आप चेक कराता हूँ, एक एक बकरी आपको चेक कराता हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना। और अगर मेरे नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं, इन नंबरों पे आप कॉल भी करनी है, व्हाट्सअप भी करना है। मैं आप दोस्तों को भूखे जानवरों की वीडियो दिखा रहा हूँ। ये नस्ल होती है, आपने कहना है कि ये कमज़ोर है, कमज़ोर नहीं है। ये नस्ल होती है, ऐसे स्मार्ट होती है माशाल्लाह। और जो शौकीन भाई हैं उनको भी मालूम होगा कि ये नस्ल कैसी होती है माशाल्लाह। मेरा दोस्त, ज़बरदस्त क्वालिटी में आपको चेक कराने जा रहा हूँ और मेरे नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। अगर एक चाहिए, दो चाहिए, आपने गुंजाइश के मुताबिक, कोई भाई कहते हैं गुंजाइश के मुताबिक एक या दो चाहिए, वो भी आपको इंशाल्लाह मिल जाएगी अबू बकर गोट फार्म से। अगर ज़्यादा तादाद में जानवर चाहिए, 50, 100, 150, जितने भी जानवर चाहिए इंशाल्लाह उसी टाइम भी आपको मिल जाएंगे। मेरी लोकेशन देरा गाजी खान, चुंगी नंबर 5। अगर आना चाहो, अगर कार्गो चाहिए, कार्गो आल पाकिस्तान में मौजूद है। और जिस भाई को कार्गो चाहिए, पहले आपको लाइफ जानवर दिखाऊंगा, फिर आपने बैंक अकाउंट में पेमेंट करनी होगी, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा। बाकी हर किस्म के जानवर मौजूद होते हैं। मक्खी चीनी प्रेग्नेंट बकरियां, बच्चों वाली बकरियां और राजनपुरी बच्चों वाली 2025 की कुर्बानी के लिए बकरे, हर क्वालिटी हर नस्ल आपको अबू बकर गोट फार्म से मिलेगी मेरा दोस्त। इनका रेट जो आपको देने जा रहा हूं, आपने जल्दी रब्ता करना है इंशाल्लाह। ये लाट अबू बकर गोट फार्म से और माशाल्लाह मुनासिब प्राइस में आपको मिल जाएगी माशाल्लाह। सारी बकरियां तोता फेस में, कोई बकरी खाली बकरी नहीं है, बकरा भी अलहदा कर दिया है। सारी बकरियां प्रेग्नेंट हो चुकी है माशाल्लाह मेरा दोस्त। जो भाई आना चाहें, और मेरी लोकेशन देरा गाजी खान, चुंगी नंबर 5। बाकी आपको एक एक चेक कराता हूँ, आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना माशाल्लाह। नंबर 1 पे ये आ रही है माशाल्लाह बीतल में, और आप इनका फेस भी चेक करें, क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह। इसी तरह की 10 की 10 आपको चेक करानी है माशाल्लाह। नंबर 2 वाली बकरी भी चेक करें माशाल्लाह। ये भी 4 महीने की प्रेग्नेंट है, फुल हैवी बकरियां हैं माशाल्लाह। ये इनका फेस चेक करें, क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह। नंबर 2 पे ये चेक कर सकते हैं, ठीक है मेरा दोस्त माशाल्लाह। नंबर 3 वाली चेक कराता हूँ माशाल्लाह। नंबर जो है ना 3 पे ये आ रही है, और नंबर 3 पे माशाल्लाह। इनका फेस भी चेक करें, क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह, ठीक है मेरा दोस्त माशाल्लाह। इसी तरह की आपको चेक कराता जाऊँ। और नंबर 4 पे ये बकरी आ रही है, ये भी बीतल में माशाल्लाह। इनका फेस चेक करें माशाल्लाह, बड़ी हैवी बकरियाँ हैं ये भी नंबर 4 पे। और नंबर 5 वाली भी बकरी चेक कराता हूँ। और नंबर 5 पे ये बकरी आ रही है माशाल्लाह। ये बकरी को भी चेक करें मेरा दोस्त। जिस नंबर वाली भी चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी। अगर ज़्यादा तादाद में भी जानवर चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी। नंबर 5 पे ये बकरी आ रही है माशाल्लाह। और नंबर 6 वाली बकरी ये चेक कर सकते हैं, और नंबर 6 वाली ये आ रही है माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत कलर है, बहुत ही ज़बरदस्त है माशाल्लाह, ठीक है मेरा दोस्त। सारी बकरियां प्रेग्नेंट है, पहले सूए वाली, दूसरे सूए वाले। और नंबर 7 वाली बकरी चेक करें, शेरा प्रिंट में आ रही है माशाल्लाह ये बकरी, और माशाल्लाह और क्वालिटी वाली बकरी है मेरा दोस्त, और माशाल्लाह नंबर 7 वाली। और नंबर 8 वाली बकरी भी चेक करा यार। नंबर 8 पे ये बकरी आ रही है माशाल्लाह, और इनका कलर भी आप चेक करें माशाल्लाह, इनका फेस भी आप चेक करें नंबर 8 पे, ठीक है। और नंबर 9 वाली बकरी भी चेक करें मेरा दोस्त, ठीक है माशाल्लाह। सारी बकरियां कोई इसमें बूढ़ी नहीं होगी, कोई कमज़ोर नहीं होगी माशाल्लाह, ठीक है, ज़बरदस्त क्वालिटी में। और नंबर 10 वाली बकरी भी चेक करें माशाल्लाह, और नंबर 10 पे ये बकरी आ रही है, ठीक है मेरा दोस्त। फिर चला फिरा के आपको चेक कराता हूँ, फिर रेट देता हूँ इनका। और नंबर माशाल्लाह 10 का 10 आपको चेक करा लिए बकरियाँ
माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत ज़बरदस्त क्वालिटी में। कोई भाई मेरा जो है ना जल्दी रब्ता करेगा, डील उसी के साथ करेंगे माशाल्लाह मुनासिब प्राइस में। माशाल्लाह रेट इंतहाई मुनासिब आपको शेयर करने वाला हूँ। आपने जो भी बकरियाँ बस जिस तरह की जानवर चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी माशाल्लाह। माशाल्लाह बकरियाँ चेक करें मेरा दोस्त, क्वालिटी वाली सारी बकरियाँ। इनका रेट आपको देने जा रहा हूँ और 40-40 हज़ार के हिसाब से ये बकरियाँ मिलेगी मेरा दोस्त। इंशाल्लाह आप इधर आएंगे तो प्यार मोहब्बत भी हो जाएगा माशाल्लाह। 40 हज़ार के हिसाब से ये 10 बकरियों की लाट मिल जाएगी आपको अबू बकर गोट फार्म से। बाकी हर किस्म के जानवर भी मौजूद होते हैं, हर किस्म की नस्ल भी मौजूद होती है। एक बार जब भी देरा गाजी खां आएँ तो अबू बकर गोट फार्म का विज़िट किया करें, जानवर भी चेक कर लिया करें, रेट भी चेक कर लिया करें। बाकी लेना देना नसीब की बात होती है, आप जिस से भी सौदा करें कोई इशू नहीं होता माशाल्लाह मेरा दोस्त। और 40 हज़ार के हिसाब से ये 10 की लाट आपको मिलेगी। अगर एक चाहिए या दो चाहिए उनका 1000-2000 ऊपर हो जाएगा माशाल्लाह मेरा दोस्त। मैं ना आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी, इस वीडियो में ज़्यादा चाहते हैं, अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।